तीन ऐसे जानवर जिनके साथ प्रकृति ने गंदा मजाक किया। नंबर 1, कई बार गर्मियों में जब मगरमच्छ शिकार के पीछे कीचड़ में घात लगाते हैं, तभी गर्मी के कारण कीचड़ सूख कर सख्त हो जाता है और बेचारे मगरमच्छ कई महीनों तक इसी में फंसे रहते हैं और ये वापस तभी बाहर निकल पाते हैं जब बारिश होती है। हालांकि मगरमच्छ कीचड़ में फंसे रहने के बावजूद भी इसलिए नहीं मरते क्योंकि ये 3 सालों तक बिना कुछ खाए पिए जिंदा रह सकते हैं। नंबर 2, फ्लेमिंगो के पैर काफी लंबे और पतले होते हैं, जिस वजह से इसे भागने में और खड़े होने में कोई परेशानी नहीं होती। लेकिन इसके बच्चों के पैर काफी मोटे होते हैं, जिस वजह से इन्हें चलने में भी काफी परेशानी होती है। नंबर 3, गिलहरी अपने दांतों से चीजों को हमेशा काटते रहते हैं। ऐसा गिलहरी का शौक नहीं बल्कि मजबूरी होता है, क्योंकि अगर ये ऐसा नहीं करेंगे तो इसके दांत हमेशा बढ़ते रहेंगे। उसके बाद इन्हें खाने को निगलने में भी काफी परेशानी होगी।